अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह जी। दोस्तों, आज आपको एक ख़ास पौधा दिखाने लगा हूँ जो इंतहाई खूबसूरत तरीके से काटा गया है। और आप देख सकते हैं इसका खूबसूरत व्यू। ये बिल्कुल मेरे घर के फ्रंट साइड पे जो है लॉन है, उसके अंदर ये दरख्त है, पौधा है, बल्कि इसको कैसे खूबसूरत तरीके से काटा गया है और बनाया गया है।